स्टार्क, सुन रहे हो? एक मिसाइल सीधे शहर की तरफ आ रही है। कितनी देर में? 3 मिनट बस। मिसाइल सारे शहर को बर्बाद कर देगी। चार्विस, जितनी पावर है मेरे कवच में डाल दो। स्टार्क, ये फौज अभी भी आ रही है। एक न्यूक्लियर मिसाइल आ रही है जो 1 मिनट में फटने वाली है, और मैं जानता हूं उसे कहां पहुंचाना है। स्टार्क, ये एक तरफा रास्ता है। मंजिल तक पहुंचने के लिए पावर बचा के रखो चार्विस। सर, मिस बॉक्स को फोन लगाओ। लगाई दो।